हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम संदीप है। फ्रेंड्स, आज ये मेरे हाथ में जो है अली का AB2028 कार्ड है और इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम है। तो चलिए आज इसे नो साउंड प्रॉब्लम को कैसे दूर करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम ये सप्लाई का जो जैक है वो कनेक्ट करेंगे और ये पैनल का जैक है और ये ऑडियो वीडियो की दोनों पिनें हम कनेक्ट कर लेंगे और ये कनेक्शन लगा देंगे इसमें डिस्क का। तो ये देखिए पिक्चर आ गई है, आवाज़ नहीं आ रही है। अब हम रिमोट से आवाज़ बढ़ाकर देखते हैं। तो ये देखिए आवाज़ पूरी फुल कर दी है लेकिन कोई आवाज़ नहीं आ रही है। तो ये ऑडियो वाली पिन निकाल के हम एक बार ऑडियो चेक करेंगे। तो ये देखिए टीवी में ऑडियो आ रही है। अब यहाँ पर ये आईसी लगी हुई है 4558 ऑडियो एम्पलीफायर के लिए। तो इस पर जो ऑडियो देते हैं आईसी से वो पीएफ पे इसको लगा के चेक करेंगे, देखते हैं कि आवाज़ आती है कि नहीं। तो ये देखिए आवाज़ आ रही है लेकिन कनेक्टर में आवाज़ नहीं आ रही है, यानी कि ये आईसी जो है हमारी ये काम नहीं कर रही है। तो इसको हम रिप्लेस करेंगे। तो हम एसएमडी की सहायता से इस आईसी को हटाएंगे। देखिए आईसी हमने हटा ली है इसमें से और अब हम इसमें नई आईसी लगाएंगे। तो आयरन की मदद से जो है इसके 8 के 8 पिन चिपका देंगे। देखिए तो इसको थिनर की सहायता से साफ कर लेंगे। और ये आईसी हमारी अब लग चुकी है। तो दोस्तों अब हमने ये आईसी जो है 4558 रिप्लेस कर दी है। अब इसे हम कनेक्ट करके टीवी से चला के देखते हैं। तो दोस्तों हमने वो अली का जो 120/28 कार्ड है इसमें कनेक्ट कर दिया है। अब इसे चला के देखते हैं कि साउंड आ रही है या नहीं आ रही है। तो ये हमने जो है अब इसमें ऑडियो की पिन, वीडियो वाली पिन लगा दी है, सिग्नल भी दे दिए हैं। और अब हम ये ऑडियो वाली पिन लगा के चेक करते हैं। जरूर सिखा दूंगा बड़े मालिक। तो अब दोनों जैक में यहाँ दिखाइए, दोनों जैकों में बराबर आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। धन्यवाद।